सर्दियाँ तो चली गईं पर क्या आपकी सर्दी नहीं जा रही? खांसते खांसते गला बैठ गया हो तो ये आसन खास आपके लिए। इस आसन से फेफड़ों की सफाई हो जाएगी, वो भी बिना झाड़ू लगाए। सर्दी ने आपकी नोज को ब्लॉक कर रखा है तो ये आसन आपकी सर्दी को ब्लॉक कर देगा। इस प्राणायाम से आपकी बॉडी हीट इतनी बढ़ जाएगी कि वायरस भी आपकी बॉडी में आकर रिग्रेट करेगा। इस प्राणायाम के बाद आपकी सर्दी भी बोलेगी, भाई माफ कर दे, जा रही हूँ।